क्या रोज एक ही चीजें क्या ले आते हो यार, ये चिप्स और उसमें डालने वाली दुनिया भर की बेकार चीजें, और वो हमको खिलाते हो। तो तुमने ही तो बोला था कि हम क्या करेंगे, चिप्स खिचड़ी। खिचड़ी देखो खिचड़ी में क्या जल लगता है, प्याज। तो हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा प्याज, थोड़ा खटास तो चाहिए ना यार, यार, हाँ, तो मुझे ये ना दुकान में मुझे अचार ही मिला यार, ना अचार डाल दे। तो अब हम डालेंगे सेजवान चटनी। शहद मिल गया। डाल, डाल। बस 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 इतना मीठा काफी है, इतना मीठा काफी है। अब बनाते हैं खिचड़ी। यो मेरा उपवास